दोस्तों, बच्चों को यदि सर्दी खांसी है तो आप हमेशा ध्यान रखें बच्चों की मालिश सरसों के तेल से करें। कभी भी नारियल के तेल से सर्दी खांसी में मालिश ना करें, नहीं तो बच्चे की सर्दी खांसी और बढ़ सकती है। तो आप हमेशा ध्यान रखें बच्चों को यदि सर्दी खांसी है तो सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करिए। और यदि आपका बच्चा बड़ा है तो उसमें आप थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा लहसुन डालकर उसको पका कर रखिए और उसके बाद उसकी मालिश करिए। तो आप देखेंगे कि बच्चे की इस तरह से मालिश करने से बच्चे को सर्दी खांसी नहीं होती है और बच्चा आपका स्वस्थ रहता है, क्योंकि सरसों के तेल को हमारे आयुर्वेद में सर्दियों के मौसम में सर्वश्रेष्ठ कहा गया है। बस शर्त यही है कि एलर्जी ना हो। यदि आपके बच्चे में किसी भी प्रकार की एलर्जी है या रैशेस होने की संभावना है तो आप उस कंडीशन में सरसों के तेल का प्रयोग ना करें। जय